हाय फ्रेंड्स नमस्कार जय जगन्नाथ मु शिखा आपण समस्त को मो चैनल रे स्वागत करुच्ची। आपण समस्ते केंती अछंती आशा करे समस्ते भलरे थिबे मु भी भलरे अछि। तो फ्रेंड्स एबे टाइम हेची सकाळर सब काम सरीला आउ घरर काम आज बहुत बाकी अच्छी कहीं कामबाली आज आसीनी तो मत करिया पड़ो आ समस्त जंजाल फास्ट सरे देली मोर भी काम सरे देची आउ एबे पूरा नीट एंड क्लीन मते घर करिवार अच्छी। तो आज आपण मान संगे शेयर करुच्ची मु कौन करुच्ची मोर 10टारू मोर 2 बजा पर्यंत मोर कौन कौन काम कहीं सबू जाक जब दिन रूटीन देखेदेवी ना आपण मैंने मध्य पागल हो जी ये कौन सब देखा कहे। तो ये कौन कौन काम करी मुझे संगे शेयर करुच्ची। गोटे गृहिणीर काम कहती ना गोटे गृहिणी कौन करती सबू जाक गोटे गृहिणी उपर रही। जदि आम जदि घर न देखा ना से घर कौन अवस्था हम कहीहबनी समस्त गृहिणीर काम यहाँ खाली मोर बोलिक मुझे कहूनी समस्ते आम निज निज घर माने एमती आम घर को एक्चुअली घरटा बना जाए सुंदर भाव रखुचु जोटा कि गोटे समस्त लेडीज मानकर काम यहाँ। तो मुझे एक्चुअली नानी आसुँच से रोषे कर मोर जो सासू पड़ी थे ना तो से गोटे नानी रखी से रंधाबड़ा करते मो सासू को देखभाल करी। तो से नानी एवं करुँच तो तो रोषे दायित्व नहीं गले मुझे मोर घर सब नीट एंड क्लीन करी। तो चलतु आज भिडियोटा आरंभ करी आप समस्त की भौणीर काम भल लगुच तो ताहले गोटे कमेंट्स रे निश्चित रूप लिखु आ जो मैंने नुआ अच्छा से मैंने सब्सक्राइब करूँ आमती एक आगू बढ़ू था। तो चलतु भिडियोटा आरंभ करवा। देखु माने घर को न देखिले घरर अवस्था एमती सबू देखे दे चढ़ार अच्छी। तो देखु ये रूम अवस्था। तो फ्रेंड्स आज मु भाविली जदि मुझे घर सफा करती ताहले किछि ना किछि चेंज तो करवाटा मत माने मो मन ना बुझीबनी। तो बहुत दिन पर्यंत गोटे टाइप पड़े मत इच्छा लगे आ हॉलटा जेहेतु बड़ अच्छी आ सब बेले ताकू चेंज करूँ। तो भाविली आज हॉल डेकोरेशनटा करी। तो देखु प्रथमे तो मुझ आग डाइनिंग टेबुलटार माने चेंज कली तो जगटा सबुदिन कौन कि गोटे जगह पड़ो बोले मली भितर घर जब आम लुक्स आने को अच्छे कि ना कि चेंज आमको करने को पड़ी थाए। तो डाइनिंग टेबुल आग सब जाक घुंचे देली आउे कर्नर को नहीं जाइए आउ किछिटा अलगा दुषिब आउ जेहेतु सुंदर जमती आम घर को जब सुंदर करें से भल घर सुंदर थिले जाइकरी मन मध्य भल लगी थाए। कहते ना घर जिते आम सफा रखा जिते नीट एंड क्लीन रखा माँ लक्ष्मी को आसवा से पड़ी थाए। घरर सुंदरता उपरे जदि घर को किए गेस्ट को गोटे आसूची से मध्य खुशी हो घर को देखिक। तो प्रत्येक गृहिणीर काम यहाँ आम जमती कि आम घरर माने सुंदरता आम हाथ में अच्छी। तो यहाँ तो बहुत दिन है देखो सोफा ता तले थिला एतकी मली बाहरला। तो जदि आम न घुंचेबा ना ता तले मली रही से गोटे नेगेटिव एनर्जी घर को आनी थाए। से जिते जिनस को आम घुंचा घुंची करवा ता तलू आमको मली काढ़ाटा निहाती जरूरी अच्छी। तो मुझे सका ओले दी आ भाविली जे कामबाली आसब तेणुक रही ना पूरा नीट एंड क्लीन कर दे था। ये जगी रहीबाटा बहुत मुस्किल न जगी थे निजे करी तो घर मध्य देखिए कौटी आपण अलंदू न था घरे जदि अलंदू रहा ना घर को सेटा भल नुह लक्ष्मी छड़ा गुण कहती घरे लक्ष्मी पड़े था। तेणुक अलंदू को देखिए जो जगह जब अलंदू अच्छी कि मली अच्छी आपणकर मेन एंट्रांस को आपण मैंने सफा रखिए बहुत सारा जिनस अच्छी घरर जदि आम देखा देखो यहाँ के बाहरला जदि आम पूरा कुण बाड़ देखिए ना देखा ताले जदि भल कर सफा करवा ना मली जाक बाहर आउ जदि एमती एका सफा करती कामबाली मैंने केतेबेले कौटी छाड़ दियंती तो मली एमती बाहरी थाए। तो आज मुझे करुँची मु पूरा नीट एंड क्लीन करे आ देखु मो साइड रे मो बिले मध्य से भी काम कर दूची आ मु जो आड़े जाऊँगी से माने मनीष जगू न जगू पशुपक्षीर गोटे गुण से मैंने जगिक रही था कौन ये करुचे आज पूरा काम रे बिजी अच्छी से मत भावुव। तो यहाँ मोर देखो चेंज करदेली लाइट को लैंप को चेंज करची आउ एतकी बहुत माने सारा बहुत एतकी गुड़ा रूम को सफा कला बेलू बहुत अवस्था खराब हो गला एका संगे कला बेलू तापर पोछिबार आउरी कपड़ा सुखेबार थिला बहुत काम आज बाकी थिला। तो कपड़ा तो बुले देथिलिनी गाधेला पूर्व ताकू सुखे दूची थांती आउ घर देखिए जितेबले भी घर माने अलंदू हम सब सफा करेंगे आउ मुझे सब सफा कर देथिलिनी संध्या बेले झुणा देवी
आगु एका माने सबुदिन संध्या झुणा दे था झुणारे जमीक आपण मैंने लवंग कर्पूर टे पकेबे घर जाक देखिए देखिए घरे केते सुंदर माने पॉजिटिव एनर्जी आसीबो घरे केबे हेले खराब प्रभाव पड़बनी घर मुख्य द्वार को सब सफा रखिए। तो यहाँ देखो आम मुख्य द्वार पुछुची सकाଳେ बाहर धोई देथिलिनी आज आपण मान संगे बहुत बढ़िया जिनस गोटे शेयर करी जोटा कि आमर डिशवाशर ना तो शुणी थे डिशवाशर समस्त यूज करुवे अधिकांश यूज करूना कहीं आमर यार तो सुविधा मिल जाऊँगी कामबाली माने मिलुंट आमती भी जड़े जड़े घर निजर कम निजे कर तो सेटा किसी असुविधा नहीं मोटे जेहेतु ये जिनसा अच्छी मुझे आपंकर संगे शेयर करुँची। तो यहाँ हूँ मीडिया कंपनी आ मनीष भाई सफा कर कि जिते भी मेसीन इटा किंतु बहुत माने फायदा दूची बहुत शाइनिंग आसे गोटे शाइनिंग लिक्विड अच्छी गोटे सल्ट दे थाए आ सर्फ दे थाए तार माने डिशवाशर अलग सब दे थाए। तो सबको उबड़े कर प्रथम रखीदे आउटे सर्फ देदेली देखो टाइमर देदेली 1.5 घंटा से टाइम कौन कि अधिका देले माने बर्तन माने बढ़िया सफा होता है जमीक चा ससपेन आपण जानती भल कर घषा पड़े था कि ये जब टाइम अधिका देदेले ना से बहुत बढ़िया सफा होता है। आउटे मुझे किचेन में सफा कर दूसरी किचेन किचेन नीट एंड क्लीन उपर बहुत ध्यान दे था मुझे कहीं किचेन टा गोटे एमती जगटा आम जो हाइजीन आम मैंने रखा कथा कहीं आम खाना बनाऊँ से आ सब जिन को घोड़े कर रखिए सब केबे हेले मुझे बार बार कही चुली मुंडर जो गैस रखुचु तल सफा करेंगे से जब आम रखी छाड़ीदेवा ना बहुत खराब कहीं देखिए तले भात तेल सब पड़ी थाए ताको सफा करेंगे। ये मुझे डिशवाशर टाइम दे देती सियाड़े मोर माने बर्तन माने धोई जाऊँगी आउठी केबे हेले रोसे घर को खाली रखिबेनी पानी टिके रखिबे मु आपण मानकु कहिची आउटा पितृपक्ष समस्त बहु जा घरे जदि सासु ससुर के नाही राति रे गोटे पीढ़ारे रखिकरी पानी रखिबे तेणु करी किचन को मध्य सफा सुतरा दरकार आ केबे अइंठा पकेबेनी रोसे घरे एटा मोर बालकोनी रे बाकी जहाँ सब पानी मानतिला सब बालकोनी ढाली देली सेटा मध्य सफा ही गला माने कोटी धूलीमली घरे रहिले ना सेटा बहुत घर को खराब प्रभाव पड़ी थाए से प्रति ध्यान देबा उचित आमे आउ जेहेतु गोटे लेडीज गोटे को कहती घर लक्ष्मी ता द्वारा एका सब कम होता है आम पकईदे पारा कि पकईले से घर को खराब पकईवाटा घर मध्य गंधिया दूषी थाए आटा देखिए गोटे नेगेटिव एनर्जी आसो घर जब गंधिया पड़ा से जो जगह जोटा कपड़ा जगह कपड़ा छुआ मान तो करेंगे एका मली ए टू जेड जब करवा ना मिनिमम 1 आवर लग तो फाइनाली देखो घर पूरा नीट एंड क्लीन पूरा सफा आउ हॉल भी डेकोरेशन आज हो गला सफा सुतरा लगिला जिते नीट एंड क्लीन रखा घर को आमको से तापरे लंच रो टाइम होता मु मोर खाना धरी आनली आउ हबी तो जाइए ऑफिस से आसला बेलू लेट हुए तो मु खाई दिए कहीं टे लेट पर्यंत रही पारे मु आउठी मोर खाई दूची खाई सारा पर मोर आउट बहुत सारा जेहेतु पितृपक्ष यहाँ आरंभ हो गला सब साधा खाइबार अच्छी प्याज रसुण खाइबार नहीं आपन को तो पितृपक्ष गोटे वीडियो रे कही कौन कौन खाइबा कौन कौन नहीं मानिले बहुत भल ये 15 दिन पितृ लोकंकर आशीर्वाद मध्य पाइथिबा आउ देख राति रे गोटे पितृपक्ष काम अच्छे आम बोहू मानकर जमीक पानी रखा। तो ये देखो डिशवाशर टाइम एवं माने कंप्लीट हो गला आपण मान को देखौची आउठी गोटे ना शाइनिंग गोटे लिक्विड दे थाए से शाइनिंग लिक्विड पकेले माने सब जाक बहुत सुंदर शाइन मध्य आसताए आ देखो से चामच स्टैंड जो आपण मान देखुचंती सेटा पूरा कला हो जाइतिला सेटा दे देथिली ना केंदी शाइनिंग दोची देखो आ पूरा सब मली पळेला आ गरम पानी रे जेतु धोउची ना पूरा सब सफा हो जाय थाए कोठी देखो किछि मली लागिनी किछि नाही बहुत बढ़िया काम दिए आ एटा तो बहुत माने रिलैक्स मध्य लागुची। हाँ केते जन कहिबे नाई हाथ माजिले भल भल किंतु जेहेतु अच्छी जिनसटा तार मुझे यूज कली। तो देखंतु घर लास्ट को एमती दुसिला पूरा नीट एंड क्लीन सफा पूजा घर मझे बहुत सफा करी तो आज पूजा घर किसी करनी आ तो देखंतु हॉल रो केमती लागिला डेकोरेशन आपन समस्त कहिबे सिंपल अच्छी आ सफा सुतरा रहिले मन मध्य गोटे भल लागे पॉजिटिव एनर्जी